गांव में कई महीनों से बारिश नहीं हुई थी। जमीन फट गई थी और घास तक सूख गई थी। दादी की प्यारी गाय भूख से कमजोर होती जा रही थी। लोगों ने कहा, बेच दो इसे, अब इसका कोई काम नहीं, लेकिन दादी ने किसी की न सुनी। एक सुबह वो गाय को लेकर जंगल की ओर चल पड़ी। वहां एक हरा भरा मैदान मिला, जहां गाय ने खूब घास खाई और धीरे धीरे फिर से तंदुरुस्त हो गई। दादी भी वहां के सुकून में खिलने लगी। महीनों बाद जब दोनों गांव लौटीं, तो सब लोग चकित रह गए। गाय चमक रही थी और दादी मुस्कुरा रही थीं।